राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं हूँ प्रज्ञा की कुकिंग वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं कोई रेसिपी नहीं लेके आई हूँ। बदलते हुए मौसम को देखते हुए मैं आज एक होम रेमेडी खांसी की दवा लेके आई हूँ, जिसके कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं। आप देखिए, मैं बता रही हूँ। ये सिर्फ 4 इंग्रेडिएंट्स से बनेगा। तो इसकी कितनी कितनी मात्राएं हैं, कैसे बनेगा, मेरी वीडियो को पूरी देखिएगा आप, तब समझ में आएगा। स्किप न कीजिएगा आप लोग, तभी समझ में आएगा कि ये कितने मात्रा में खाना है। तो यहाँ पे मैं सौंठ ले ली हूँ, सूखी हुई अदरक 25 ग्राम पीपल किसी भी दुकान पे मिल जाएगा मसाले वाली। और यहाँ पे मैं 10 ग्राम काली मिर्च और 4 चम्मच मैं यहाँ पे शहद ले ली हूँ। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स मैं ग्राइंड करूँगी। तो इसको मैं धूप में सुखा ली हूँ। आप चाहे तो तवे पर भी इसे सेक के और ग्राइंड कर सकते हैं। तो अभी मैं इसे ग्राइंडर में डाल रही हूँ। अभी देखिए, इसको ये सौंठ हो गया, ये हो गया पीपल, और ये हो गया काली मिर्च। अब मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी मिक्सर में। यहाँ पे मैं सारे इंग्रेडिएंट्स को फाइनली ग्राइंड कर ली हूँ, जिसमें पीपल, सौंठ और काली मिर्च ली थी। मैं इसको डिब्बे में स्टोर करके, अगर कांच की शीशी हो तो और ही अच्छा है, उसमें आप स्टोर करके 1 साल तक भी रख सकते हैं। जिसके घर में बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, उनको रखना चाहिए। तो मैं कुछ ज़्यादा ही मात्रा में बना ली हूँ और इसको मैं स्टोर करके भी रख दूँगी। तो आइए इसका हम मात्रा बताते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको रखी हूँ एक कटोरी में। यहाँ पे 1 चम्मच मैं, यहाँ पे खाने वाले चम्मच से 1 चम्मच मैं पाउडर ले ली हूँ। अब इसमें शहद देखिए मिक्स कर रही हूँ। अब जितना आ जाए शहद इसमें, यकीन मानिए फ्रेंड्स, चाहे कितनी भी पुरानी खांसी हो, काली खांसी हो, या बच्चों को खांसी हो, इससे बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है। तो आप भी इसको ट्राई कीजिए, इस रेमेडी को। और देखिए, हमारी रेमेडी बनके तैयार हो गई। सुबह में इसको आप आधा चम्मच दे सकते हैं। अगर बच्चों को देना है तो 1/4 चम्मच, और ज़्यादा छोटे बच्चों को देना है, अगर 1-2 साल के बच्चे होंगे तो उससे भी कम। और यहाँ पे आधा चम्मच आप दे सकते हैं। ज़्यादा खांसी होगा तो 3 बार दे सकते हैं दिन में, और अगर थोड़ा सा कम है तो आप 2 बार। और इसको खाने के बाद आधे घंटे बाद ही कुछ पानी या खाना होगा। तो देखिए, हमारी रेमेडी बनके तैयार हो गई। और इसे आप लोग भी ट्राई कीजिए, और फिर हमें अपना अनुभव कमेंट करके बताइए कि हमारी रेमेडी कैसी बनी थी। धन्यवाद।